मलका हो जजा अताया गुना हो गुनाहों से मुझे को मताया दुण करा दिया गया है और जुम्मे का दिन ये दिनों का सरदार है इसलिए इसकी अहमियत से हमें वाकिफ रहना चाहिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स जुमे के दिन गुस्ल करेगा अगले जुमे तक पाक रहेगा ऐसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बेशक जुमे के दिन गुस्ल करना गुनाहों को बालों की जड़ से भी निकाल देता है एक रिवायत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल कि जिसने जुमे के दिन गुस्ल किया उसके गुनाह और खताएं मुआफ़ कर दी जाएंगी इसके साथ ही नमाज जुमा और फिर पाँच नमाजें इसकी बरकत भी बयान की गई रसल्ह वसलम ने इरशात फरमाया जो पाँचों नमाजें अदा करे और जुमे की नमाज़ अदा करे तो अल्लाह तबारक व वाल पाँच पाँचों नमाज़ें और जुमे को अगले जुमे तक के लिए और यूँ ही रमज़ान अगले रमज़ान तक के गुनाहों के लिए कफ़ारा बना देता है रसोल्ला वसलम ने इरशात फरमाया जो जुमे के लिए आया खुतबा तोज्जो से सुना और खामोश रहा तो अगले जुमे और मजीद तीन दिन यानी उसके दस दिन के गुनाहों को पर अबलालवी मुआफ़ फरमा देता है लेकिन इसमें ऊँवाना ने यह ज़रूर लिखा है कि ये जो गुनाहों का कफ़ारा एक साल रमज़ान एक रमज़ान से लेकर अगले रमज़ान तक एक जुमा अगले जुमे तक एक नमाज़ अगली नमाज़ तक ये गुनाहों का कफ़ारा तब है जब मुसलमान कबीरा गुनाह से बचे ऐसा ना हो कि वो कबीरा गुनाह भी करता रहे जैसे झूठ भी बोले किसी की दिल आजारी भी करे और ऐसे दीगर कबीरा गुनाहों में मुब्तला भी रहे और फिर वो ये काम भी करे तो फिर याद रखिए कि ये फजीलत उनके लिए नहीं सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम ने इरशाद फरमाया लोग तीन तरह के हैं एक वो कि जो लग्फ़ बातें करते हुए जुमे के लिए आते हैं तो ऐसे लोगों के लिए तो सिर्फ जुमे का उतना ही सवाब है जितनी देर वो मस्जिद में आए दूसरे वो लोग हैं जो अल्लाह से दुआ मांगते हुए आते हैं और दुआ मांगते हुए जाते हैं जैसे जुमे के दिन आपने देखा होगा कितने लोग ऐसे हैं कि नमाज फ़र्ज़ पढ़ी और जुमे के बाद सिर्फ सलाम फेरा और दुआ मांगे भी ना चले गए तो ऐसे लोगों के मतलब फरमाया कि अगर अल्लाह तबारक का वताल चाहेगा तो उसे अता फरमाएगा उसके मांगने पर और चाहेगा तो ना देगा और तीसरे वो लोग हैं कि जो नमाज जुमा के लिए अहतमाम से आते हैं और किसी की गर्दन नहीं भलांगते ना किसी को तकलीफ़ पहुँचाते हैं ऐसे लोगों को अल्लाह तबारका वताल जुमे की नमाज के बदले उसकी नमाज जुमा को अगले नमाज जुमा की तक तक के लिए उसके गुनाहों का कफ़ारा बना देता है और रसोल्ला वसलम की बहुत प्यारी जाए हबीस आप ने फरमाया दिनों को अपनी हैत पर उठाया जाएगा यानी जिस तरह इंसान अल्लाह की बारगा में उठाए जाएंगे दिन भी ऐसे उठाए जाएंगे जुमा का दिन चमकता हुआ आएगा और उसके साथ ही उसे इस तरह ढांप लेंगे जिसे दुल्हन को पर्दे में भेज दिया जाता है ये दिन उनके लिए रोशनी करेगा जुमे का दिन रोशन होगा और जो जुमे का अहतमाम करने वाले होंगे वो इस जुमे के दिन की रोशनी में अल्लाह की बारगाह में हाजिर होंगे और उनके रंग बर्फ की तरह सफेद और

आप सल्लल्लाहु सल्ह वसल्लम ने यह भी इरशाद फरमाया कि नमाज़ जुमा के लिए जल्दी जाना चाहिए आपने इरशाद फरमाया नमाज़ जुमे की तैयारी के मुतल कि जिसने जुमे के दिन गसल किया कितने ऐसे लोग होते हैं जुमे के दिन गौसल भी नहीं करते और अगर करते भी हैं तो नीयत ये नहीं होती कि हम गौसले जुमा जो सुन्नत है उस नीयत से गसल कर रहे हैं तो गसल भी करें और इस दिन नीयत जुमा की नीयत से गौसले सुन्नत की नीयत करके गसल करें आपने फ़रमाया जिसने जुमे के दिन, दिन गौसल कि किया और ख़ुशबू मौजूद होने की सूरत में खुशबू लगाई और अच्छे कपड़े पहने और घर से निकलकर मस्जिद में हाजिर हुआ फिर उससे जितनी रकतें हो सकी अदा की और किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाई और नमाज की अदायगी तक खामोश रहा तो अल्लाह तबारक जुमे को अगले जुमे तक के गुनाहों के लिए गफ़ारा बना देता है आप ने सल्षा फरमाया जिसने अच्छी तरह गसल किया फिर सुबह मस्जिद की तरफ आया और इमाम के करीब बैठा उसे तोज्जो से सुना तो वो जितने कदम चला हर कदम पर उसके लिए एक साल की इबादत और एक साल के रोजों का सवाब लिखा जाता है कितने सवाब की बात हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बहुत खूबसूरत हदीसे बात की इसको पढ़ने के बाद मैं भी मेरा दिल भी यकीन करें खुश हो गया इतनी प्यारी हदीसे बात प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जुमे के लिए जाने में जल्दी किया करो

से मिलता है तो जाकर मैं इससे मिला आज मैं इससे मिला तो वो अपने अहल की तरफ जब जन्नत में जाएंगे तो वो बताएंगे मैं अपने रब अजल का दीदार करता ये ये है कि अपने में अता फरमाई। मस्जिद जल्दी ना जाना है यह पहली इस्लाम में बिदत आई पहले मुसलमान यह करते थे कि मस्जिद में जल्दी जाते थे जुम्मे के लिए और जब उनके अंदर अमल में खराबी आई तो वो ये उन्होंने मस्जिद जाने में जुमे के लिए देर करना शुरू कर दी तो इसलिए हमें चाहिए मस्जिद जुमे के लिए आएँ और जल्दी आएँ इमाम गजाली फरमाते हैं कि मुसलमान यहूदियों से नसरानियों से भी क्यों नहीं शरमाते कि वो हफ्ते और इतवार के दिन खरीदो फरोख भी छोड़ देते हैं और अपने इबादत गाहों में जल्दी जाते हैं लेकिन ये मुसलमान जो दुनिया का तलबगार बाजार की तरफ नफ़ा और तजारत के लिए तो जाने में जल्दी करता है लेकिन आखिरत की तलब में क्यों जल्दी नहीं करता तो मुसलमान को चाहिए कि जल्दी आए अल्लाह करे कि हम इन तमाम फजाइल को अपने जहन में रखें क्यों क्योंकि जल्दी आने की एक फजीलत यह भी है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो सबसे पहले जुमे के लिए आता है अल्लाह ताला की बारगाह में उसे ऊंट सदका करने का सवाब दूसरे नंबर पर आने वाले के लिए गाय तीसरे नंबर आने पर आने वाले के लिए बकरी चौथे नंबर पर आने वाले के लिए मुर्गी पाँचवें नंबर पर आने वाले के लिए एक अंडा सदका करने का सवाब और उसके बाद जब इमाम मिंबर पर बैठ जाता है फरिश्ते सहीफे लपेट लेते हैं फिर किसी के लिए सवाब यूँ नहीं लिखा जाता जैसा कि उनके यानी जो पहले आने वाले थे उनके लिए लिखा गया तो इसलिए पहले आइए और उसकी बरक़ात पाइए अल्लाह पाक हम सबको नमाज जुमा की अहमियत समझते हुए जुमे की अच्छे से तैयारी करके जुमे के अहतमाम के साथ मस्जिद में जल्दी आने की तोफ़ी का